بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات صلى الله عليه محمد وعلى آله دیگر پروردگار عالم آپ مومنین کی عزاداریوں کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرما لے اور جس مقصد سے فرش عزاد پر جمع ہیں اس مقصد میں بھی ہم سب کو کامیابی اور کامرانی عطا کرے. جس آئے کریمہ کے پڑھنے کا شرف حاصل کیا تقریباً ہر مسلمان ہر مومن اس آیت کو روزانہ پڑھتا بھی ہے. آیت الکرسی کی یہ آیت ہے کہ جو لوگ ایمان لاتے ہیں خدا ان کو اندھیروں سے نکال کر نور میں ڈال دیتا ہے اور جو لوگ کفر کا راستہ اختیار کرتے ہیں سرکشی کا راستہ اختیار کرتے ہیں نافرمانی کا راستہ اختیار کرتے ہیں جو شیاطین ہیں اصحاب ظلم ہیں وہ ان کو نور سے نکال کر اندھیروں میں ڈال دیتے ہیں. یہ آیت ایک پیغام کی طرف متوجہ کر رہی ہے کہ انسان ہمیشہ اس خوف میں رہے کہ چاہے میں علی کا شیعہ ہوں چاہے میں مجلس میں آتا ہوں چاہے میں نماز پڑھتا ہوں روزہ رکھتا ہوں لیکن یہ خوف ہمیشہ رہے کہ کبھی بھی شیطان مجھے نور سے نکال کر ظلمات میں لے جا سکتا ہے. کہ مولا فرماتے ہیں ہمارا شیعہ وہ ہے جو ہمیشہ خوف اور رجا کے درمیان رہے یعنی امید بھی رکھے اور خوف بھی رکھے. لیکن جس انسان کے وجود میں گھمنڈ آ گیا یہ سوچ لیا کہ اب مجھے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا میرے چھت امام امام جعفر صادق علیہ السلام مولا فرماتے ہیں جہل کی اقسام ہیں جہالت کی قسمیں ہیں سب سے بدترین قسم اس کی یہ ہے کہ انسان جہالت میں پڑا رہے اور اسے یہ علم نہ ہو کہ میں جاہل. آج کل یہ جو مجادلے ہوتے ہیں کہ مولا فرماتے ہیں جو مجادلہ ہے وہ زنا سے بدتر ہے کہ کسی چیز کا علم نہیں ہے ہم اسی چیز میں بحث کر رہے ہیں. نہ آپ عالم ہیں نہ میں عالم ہوں ایک ایسے ایشو کو اٹھا لیا ہے نہ اس کو آپ جانتے ہیں نہ میں جانتا ہوں اب پوری پوری رات اس ایشو پہ علم کرتے ہیں. مولا فرماتے ہیں مجادلہ وہ اچھا ہے جسے مباحثہ کہا جائے یعنی کبھی بھی یہ سوچ کر کسی بحث میں نہ پڑا کرو کہ تجھے مکمل طور پہ پتا ہے. آج کے شیعت کے درمیان جو جھگڑے دیکھ رہے ہیں اور متاسفانہ جو درد ہے ہمارے دلوں میں جو علماء کے دلوں میں درد ہے کہ ہمارے ایک بہت قریبی استاد ہیں جاننے والے انہوں نے کہا ایک واسطے سے کسی عالم نے امام زمانہ کی زیارت کی جمکران کے میدان میں ایک واسطہ یعنی انہوں نے ہمارے استاد کو بتایا ہمارے استاد نے ہمیں بتایا کہ جیسے امام کے چہرے پہ نگاہ پڑی جیسے امام کو جمکران میں دیکھا کہ دیکھا امام کا چہرہ مرجھایا ہوا تھا ایسے لگ رہا تھا کہ رو رو کے مولا کی آنکھیں چھوٹی ہو گئی ہیں. تو میں نے امام سے سوال کیا مولا یہ پریشانی کا عالم کیسا مولا یہ رونا کیسا تو سنیے امام کیا فرماتے ہیں. مولا فرماتے ہیں غیروں سے ہمیں کوئی امید نہیں ہمیں اگر امید ہے تو اپنوں سے ہے. مولا فرماتے ہیں جب ہمارے اپنے غلطیاں کرتے ہیں تو جتنا دکھ ہمیں ہوتا ہے اتنا کسی کو نہیں ہوتا. یعنی آج اگر امام رو رہے ہیں تو ہماری غلطیوں کی وجہ سے رو رہے ہیں. علماء اچھا سا جواب دیتے ہیں آج شیعہ اس بات پہ تلے ہوئے ہیں یعنی شیعہ شیعہ کو شیعہ بنا رہا ہے. یہ نہیں کہ ہم کسی اہل سنت کو شیعہ بنائیں بھائی کسی وہابی کو جا کر شیعہ بناؤ. جھگڑا اس بات کا ہے کہ شیعہ
शिया को शिया बनाने में तुला हुआ है, शिया शिया को मौलाई बना रहा है। भाई पहले खुद शिया बन जाओ, जब बन गए तो किसी और को शिया बनाओ, ना कि अपने शियों के दरमियान तफरका डालो। कुरान की आयत आप रोजाना पढ़ते हैं, इय्याका नअबुद व इय्याका नस्तईन, इमाम ज़माना की दो रकअत नमाज है, 100 मरतबा ये पढ़ना उसमें लाजमी है। क्या आयत है, ऐ खुदा हम तेरी इबादत करते हैं, तुझ ही से मदद मांगते हैं। नमाज आप अकेले पढ़ रहे हैं, लेकिन सीगा है जमा का, इय्याका नअबुद, ये नहीं कहा अअबुद, और कीजिएगा, ऐ खुदा मैं तेरी इबादत करता हूँ, मैं तुझी से मदद मांगता हूँ, ये नहीं कहा, इय्याका नअबुद, हम तेरी इबादत करते हैं, हम तुझी से मदद मांगते हैं। सवाल कीजिएगा, मौला बंदा एक है लेकिन सीगा जमा का है, सबके लिए दुआएं क्यों होती है? मौला ने फरमाया इस्लाम का मकसद ही इत्तेहाद है। कि अगर अकेले भी हो लेकिन अपने मोमिनीन के लिए दुआ किया करो, अकेले ही क्यों ना हो लेकिन सबको याद करके दुआ किया करो, का यही फलसफा है। अगर अकेले में नमाज पढ़ोगे तो सवाब थोड़ा होगा, लेकिन अगर जमात में जाकर नमाज पढ़ोगे उसका सवाब सबसे ज्यादा होगा, क्योंकि कुरान ने ये सिखाया और यही कहा, वअतसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअ, ऐ मुसलमानों अल्लाह की रस्सी को थामो। तो जरूरत इस बात की है हम अपने दरमियान इत्तेहाद को पैदा करें, उसके बाद दूसरे मुसलमानों को अपने करीब लाएं। देखिए आज जो हालात शाम में चल रहे हैं, इराक में चल रहे हैं, अगर आप जाकर देखें, साइट है सीरियन ट्यूब, जिस तरह YouTube है इसी तरह साइट का नाम है सीरिया ट्यूब, उस पर जाकर आप देखें कितने मजालिम हो रहे हैं। आज इराक में खवातीन की इज्जत महफूज नहीं है, ये गालिबन पिछले 15 शाबान का वाकया आपको बता रहा है। एक सैयद तालिब इल्म था, काजमैन गया, सातवें इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम मौला की ज़ियारत को गया, और इन्हीं दिनों में दाइश के जो मलून हैं उन्होंने हमला किया। अब ये बेचारे रात को हरम में रहे थे और सुबह को वहाँ से निकले कि दोबारा करबला की तरफ वापस जाएं, इन बेचारे को पता नहीं था, वहाँ के कुम के लोग बताते हैं, उन्होंने अपनी फैमिली को फ़ोन भी किया था, बात भी कर रहे थे, भाई हमारी गाड़ी को कुछ लोगों ने रोका है। अब इनको पता भी नहीं था, आगे जाके इनकी गाड़ी को रोका गया, बस जिन्होंने गाड़ी रोकी उन्होंने ये कहा कि अब ये दाइश के कब्जे में है। अब इनके साथ जो जुल्म हुआ, एक तो सैयद भी थे, इनकी जो जौजा थी वो हामिला भी थी, इनके सामने इनकी जौजा की पेट से बच्चा निकाला गया, उसके बाद बच्चे को भी मारा गया, इस खातून को भी मारा गया, इस सैयद नौजवान को भी मारा गया। आज इस हद तक इराक में जुल्म हो रहा है, एजदी फैमिली के जो लोग हैं तकरीबन 400 खवातीन को उनके कब्जे से लेके ले गए, उनको अगवा किया गया। शाम में जाए यही हालत है, आप देखें सरदार रसूली थे मशहद में, उनकी नमाज जनाजा में थी, उनके सर को कलम किया गया। आपके पाराचनार के नौजवान तकरीबन 20 दिन पहले 3 हमारे पाराचनार के नौजवान थे, वो शहीद होकर शाम से ईरान में आए। इन हालात हाजरा पे हमें देखने की ज़रूरत है, इसके बजाय कि हम दूसरी बातों में उलझें। लेकिन सवाल इस बात का है, क्या हुआ ऐसा मुसलमानों के दरमियान कि हम इस नौबत पर पहुंच गए कि मुसलमान मुसलमान के गले काट रहा है। दुनिया में एक मजहब दिखाइए, बुद्धिस्ट को ले लीजिए, मसीहियत को लीजिए, यहूदियत को लीजिए, मसीही कभी अपने इबादत खाने में जबा नहीं हुआ, हिंदू कभी अपने मंदिर में नहीं मरा, यहूदी कभी अपने इबादत खाने में नहीं मरा, अगर मरता है तो मुसलमान अपने इबादत खानों में मरता है, अगर मरता है तो मुसलमान अपने इमाम बारगाहों में शहीद होता है। इसकी वजह क्या है, इसका रीजन क्या है? कभी आपने सोचा, मौला फरमाते तफक्कुरु सा, एक घंटा सोचना 70 साल की इबादत से अफजल है, क्योंकि इंसान का जमीर बेदार हो जाता है। यकीनन जानिए कि मौला का जहूर करीब है, लेकिन ये सोचिए कि हमने इमाम के जहूर के लिए तैयारी कितनी की है, कितनी मारिफत अहल बैत हासिल की है कि कल अगर इमाम आए हम ये कह सकें कि मौला हमने आपके लिए ये किया। आज जो पारा चनार के नौजवान, अफगानिस्तान के नौजवान, ईरान के जवान, इराक के जवान, लुबनान के जवान जो जिहाद कर रहे हैं वो तो अपना फरीजा पूरा कर रहे हैं, और ये बता रहे अपने अमल से कि मौला हम अपने अमल से बता रहे हैं हम आपके सच्चे मुंतजर हैं। लेकिन आज जो हम अपने घरों में बैठे हुए हैं, हम
نے اپنے عمل سے کیا ثابت کیا؟ مجلس ہے اصلاح کا نام. امام حسین فرماتے ہیں خرج تو اصلاح امت جاتی، لیکن ہمارا ممبر اس چیز سے دور ہو چکا، صرف ایک پہلو کو پکڑ لیا، لیکن جو اصلاح کا پہلو تھا کیا امام حسین کا کلام پیغام دے رہے ہیں؟ بار بار کا مودت فی القربا، ہماری اہل بیت سے مودت رکھو، کہ امام حسین کی خدا سے ایسی محبت تھی، ایسی مودت تھی، ایسا لگاؤ تھا کہ جس کی مثال کہتے ہیں کائنات میں نہیں ملتی. ایک یہودی ہے، وہ جب امام حسین کے سجدے کو دیکھتا ہے اسی سجدے کی وجہ سے مسلمان ہو جاتا ہے. جوش ملی آبادی کا نام سب نے سنا ہوگا، بہت بڑا شاعر پاکستان کا، یہ کمیونسٹ ہو گیا، بے دین ہو گیا، لیکن اپنی آخری عمر میں دوبارہ مسلمان ہوا اور شیعہ ہوا. جوش ملی آبادی سے پوچھا کہ آپ پہلے مسلمانیت سے ہٹ گئے، دوبارہ کیا ہوا شیعہ؟ اس نے پہلے کہا کہ میں مسلمان نہیں تھا لیکن کبھی حسین کی آزاداری کو نہیں چھوڑا تھا، آزاداری ہمیشہ کرتا تھا. کہ کون سی وجہ ہے؟ کہ جوش ملی آبادی جب بھی سوچتا تھا اسلام کو چھوڑے، ایک چیز جوش ملی آبادی کو روکے رکھتی تھی. کہ کون سی چیز تھی؟ کہ خیمے جل گئے، چادریں لٹ گئیں، بچے قربان ہو گئے، لیکن حسین کے جب سجدہ دیکھتا تو یہ سمجھ آتی سجدے میں کچھ ہے، کوئی خالق ہے جسے حسین اس حالت میں سجدہ کر رہے ہیں، اور ہم اسی خالق کی عبادت سے دور، ہم اسی خالق کی اطاعت سے دور. دیکھیے کیسے محبت اہل بیت حاصل ہو، کیوں اسلام آج اس نہج میں پہنچا؟ ایک ہی ریزن ہے، نبی خدا نے فرمایا اے لوگوں میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہیں، ایک کتاب ایک اہل بیت. اگر دونوں کو، دونوں کی رسیوں کو تھامے رکھو گے، دونوں کے دامن کو تھامے رکھو گے تو تمہاری دنیا بھی آباد رہے گی، تمہاری آخرت بھی آباد رہے گی. اور متاسفانہ انہوں نے کیا کیا؟ قرآن کو پکڑا. ہم نے کیا کیا؟ صرف اہل بیت کو پکڑا. کچھ لوگوں نے، اکثریت کی بات نہیں کر رہا، لیکن جب تک دونوں کو پکڑیں گے اس وقت ہمارا ایمان بھی کامل ہوگا اور اہل بیت بھی راضی ہوں گے، امام زمانہ بھی راضی ہوں گے. صلوات پڑھیں محمد. دیکھیے یہ خاندان قریب ہے، اس سے کوئی انکار نہیں ہے. ایک ارمنی شخص تھا، ارامنا تقریباً ایران میں کافی زیادہ ہیں، مسلمان نہیں ہوتے، عراقی تھا. اس کا کام تھا ٹیکسی چلانا، گاڑی چلاتا تھا. کہتا ایک مرتبہ میں کربلا کے راستے سے گزر رہا تھا، ایک بوڑھا شخص تھا، اس نے ہاتھ دیا. میں نے کہا اس کو پہنچا دوں، کہ کتنا بھی بے دین ہوں اگر ارمنی ہوں لیکن حضرت عباس کا ماننے والا تھا، ایمان تھا اس کا اہل بیت. بہت سارے آپ ہندو میں سے دیکھیں گے جو اہل بیت پہ ایمان رکھتے ہیں. اب اس نے اس بوڑھے کو سوار کیا اور جا کر اس نے اس بوڑھے کو حضرت عباس کے روزے کے سامنے اتارا. بوڑھا جیسے اترا اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اس نے اس ارمنی کے حق میں دعا کی کہ حضرت عباس تجھے اجر عطا کریں، تم نے مجھے یہاں تک لایا. اس نے شکریہ کیا. کہ کچھ دنوں کے بعد مجھے کچھ سامان ملا، اس سامان کو میں ایران لے جاؤں. کہ جیسے ایران کی حدود میں داخل ہوا بہت تھک گیا تھا، راستے میں نیند آنے لگی، میں سو گیا. جب سو گیا خواب کے عالم میں کیا دیکھتا ہوں، مجھے ایک آواز آتی ہے، ایک شخص ہے جس کے دونوں بازو کٹے ہوئے ہیں. وہ جو کہتا ہے اے ارمنی جب ایران پہنچو وہاں پہ تہران میں شاہ عبد العظیم کے حرم میں جانا، ایک نورانی سید آئے گا، نہ وہ تم سے بات کرے گا نہ تم اس سے بات کرنا، بس وہ تمہیں آیت اللہ محمد تقی بافقی کے گھر پہ لے جائے گا. کہتے جیسے خواب سے اٹھا پریشانی کا عالم ہے، میں سیدھا اٹھ کے وہاں پہ جیسے ایران پہنچا تہران گیا، تہران میں شہر رہے شاہ عبد العظیم کی زیارت پہ گیا، امام حسین کی اولاد میں سے ہے. کہ جیسے میں وہاں پر گیا میں نے دیکھا کہ نورانی سید ہے جس کے چہرے سے نور ٹپک رہا ہے، بس مجھ سے بات نہیں کی، میرا نام مجھ سے پوچھا، میں نے جواب دیا، مجھے کہا آؤ تمہیں لے چلتے ہیں محمد تقی بافقی کے گھر. کہ جیسے محمد تقی بافقی کے گھر پہنچا آیت اللہ بافقی نے مجھے مسکرا کر کہا، کہا جانتے ہو یہ شخصیت کون ہے؟ کہا نہیں. کہا یہ ہمارے وقت کے امام، امام زمانہ ہے. سب اپنے محمد و آل صلوات جب بھی پڑھیں تو زحمت سمجھ کے نہیں، رحمت سمجھ کے پڑھا کریں. بابا سے بلند صلوات.
से फर्ज है। का नहीं जानते का नहीं, का बस कहना था वो शख्स वहां से गायब हो गया। कहते मेरी आंखों में आंसू आ गए, मैंने आयतुल मोहम्मद तकी बाफी को कहा माजरा क्या है। कहा जिस तरह तुमने गाजी का ख्वाब देखा उसी तरह मैंने भी हजरत अब्बास का ख्वाब देखा कि मौला फरमाते हल जज़ाउल एहसान इल्ला एहसान, इसने हमारे जाहिर पे एक एहसान किया है, अब हम इसे जहन्नुम की आग में जलता हुआ नहीं देख सकते। उसी वक्त हमने उनके हाथों पे कलमा पढ़ा और मैं शिया हो गया। अब ये कौन है मोहम्मद तकी वाफ़की जिसकी तरफ हजरत अज़ाज़ी अब्बास भेज रहे हैं, इमाम ज़माना भेज रहे हैं कि जाकर इसके हाथों पर हिदायत लो। ये वो मोहम्मद तकी वाफ़की थे जिन्होंने शाह के जमाने में शाह की बीवी को जनाबे मासूमा के हरम से निकाला था सिर्फ इसी खातिर कि वो बेहिजाब थी। इस तरह उन्होंने अमर बिल मारूफ किया, लेकिन हम डरते हैं अमर बिल मारूफ करने से। और ये मोहम्मद तकी बाफ़की थे जिन्होंने एक मरतबा नहीं बल्कि दो मरतबा इमाम ज़माना की ज़ियारत नसीब की, जिनकी आंखों को इमाम का शरफ हासिल हुआ। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे रोज, क्योंकि आप वक्त भी हो चुका है, थकावट भी है। पिछले साल जिस तरह एक नफ्स की बीमारी आपको बताते थे, एक जिस्म की बीमारी, और कोशिश होगी इंशाल्लाह इस दफ़ा किताब भी छपवाएंगे। पिछले साल काफ़ी मोमिनीन ने गुजारिश की थी तिब्बे मासूमीन के हवाले से कि मुख्तलिफ बीमारियाँ इस माशरे में आ गई, किस तरह हम उनका इलाज ढूंढें। हमने कहा कुरान का दामन थामो और अहले बैत का थामा ना हो। कुरान के भला और बिन भला याब इसमी किताब मुबीन, हर तर खुश का जिक्र किस पे मौजूद है, कुरान में मौजूद है। अब मैं कहता हूँ आप उठाइए कुरान, मुझे केमिस्ट्री निकाल के दीजिए, मुझे सोशल स्टडी निकाल के दीजिए, मुझे साइंस निकाल के दीजिए, हमारे हाथों में नहीं निकलेगी। का कैसे निकलेगा, का देखिए एक बड़ा नीम का दरख्त हो, बहुत बड़ा दरख्त हो जिसमें लाखों पत्ते हैं लाखों टारियां हैं, अब ये दरख्त कैसे होगा है एक दाने की वजह से। अगर आप वो दाना उठा के अपने हाथ पे रख लें और आप कहें दरख्त उग जाए तो दरख्त नहीं उगेगा। ये दरख्त कब उगेगा, जब इस दरख्त को तुराब में डाला जाए, मिट्टी में डाला जाएगा। इसी तरह जब कुरान को बूतराब के हाथ में दोगे तो कुरान सब कुछ बताएगा। इसी तरह कुरान जब अली के हाथ में आता है तो सब कुछ बताता है। इसलिए कुरान का फस अलू अहले जिक्र इन कुंतुम ला तालमून, ऐ मुसलमानों ऐ लोगों पूछो अहले जिक्र से जिनको पता है। अहले सुन्नत के बहुत बड़े हाकिम अस्कलानी हैं, कहता मैंने बहुत सोचा, कुरान कहता पूछो अहले जिक्र से जो कुछ पूछना है। का पूरी दुनिया में निगाह दौड़ाई वो कौन सा शख्स है जिसे सब कुछ पता हो। का जब निगाह दौड़ाई एक ही शख्स मुझे कूफे के मिंबर पर नजर आया जो सलूनी सलूनी तब लानी कहता हुआ नजर आया। कुरान ने कहा पूछो अहले जिक्र से जो कुछ पूछना चाहो, और अली ने कहा पूछो जो कुछ अली से पूछना। अब मौला की मौला का नाम आया है तो मौला की थोड़ी फजीलत पढ़ना भी मेरे ऊपर वाजिब है। का नबी खुदा दुनिया से चले गए तो यहूदी से दोनों आपस में कहने लगे कि हमने सुना है एक आखिरी नबी आएगा, उसकी कुछ निशानियां अलामतें होंगी, जाकर देखते हैं वाकई ये नबी सच्चा भी है कि नहीं है। का मदीने में पहुंचे, पता चला कि नबी तो चला गया। लोगों से पूछा इस नबी का कोई जानशीन भी है कि नहीं है, क्योंकि जानशीन की भी अलामतें मौजूद थी। सबने कहा दरबार में चले जाओ, मिंबर पे बैठे। का दरबार में दोनों आए, एक मरतबा देखा, का देख के तो नहीं लगता, देख के तो नहीं लगता, पूछा नहीं सिर्फ देखा, क्योंकि इमाम का चेहरा भी बताता है ये इमाम है। इमाम के औसाफ बताते हैं, इमाम की रफ्तार बताती है, इमाम का उठना बताता है, इमाम का बैठना बताता है। वो अपने रफ्तार से बता रहा था मैं हुज्जते खुदा का, देख का ये तो नहीं लगता। का पूछ ही देते हैं, कहा आप मोहम्मद मुस्तफा के जानशीन हैं। का जी। का आपकी उनसे निस्बत। का किबला वो हमारे से दामाद। का ये निस्बत तो हमारी किताब में नहीं लिखी, निस्बत तो कोई और है। का चलो एक और सवाल कर देते हैं। का ये बताइए हम आपसे जो पूछें आप बताएंगे। का पूछिए, आता होगा तो बताएंगे। का ये बताइए खुदा कहाँ पर है। कहा कि सातवें आसमान पर। जैसे सुना इसने कहा ये नहीं हो सकता। कहा आपके अलावा कोई और जानशीन भी है। थोड़ा सोचा, कहा मुझे तो नहीं आता। कहा एक और है, इसको भेजा दूसरे की तरफ।
बैठे हुए दरबार वालों ने कहा किबला आपको नहीं आया उसको क्या आएगा, आपने नहीं बताया, भेज दिया उनके पास। उन्होंने कहा देखो वो ही थोड़ी तबीयत में गुस्से वाले, वो मेरी भड़ास भी निकाल देंगे, जवाब ऐसा देंगे। उनके पास है कहा आपकी निस्बत क्या, क्या ये निस्बत, कि ये निस्बत हमारी किताबों में नहीं लिखी, कि खुदा कहाँ का सातवें आसमान पर, कि इनको नहीं आता, इनका नबी भी रियाज़ बिल्ला झूठा, ये भी झूठे। कि जैसे जा रहे थे, जैसे ये जुमले निकलने थे, सलमान के कानों पे पड़ने थे, सलमान की गैरत उठ के जाग, कहा मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा मेरे नबी पे कोई उंगली उठाए, मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा नबी के जानशीन के लिए कोई कुछ कहे। कहा आ तुझे ले चलता हूं हकीकी जानशीन की तरफ, ले आए मेरे मौला अली के दरवाजे पर। कहा आप नबी के जानशीन हैं, आपकी नबी से नस्बत क्या है, मौला अली फरमाते हैं अखी मैं उसका भाई, ये नहीं कहा दामाद हूं, दामाद निस्बी रिश्ता है, भाई का होना खूनी रिश्ता है, निस्बी रिश्ते खत्म हो सकते हैं, खूनी रिश्ते खत्म नहीं होते। का आखी का और का वारिसी वो खलीफती, मैं उसका वारिस भी हूं, मैं उसका खलीफा भी हूं, मैं उसका इमाम भी हूं। तो एक सवाल करे का तुम करोगे या मैं करूं, का आप बताए, कि ये पूछना चाहते हो ना कि खुदा कहां पर है, कहा आप बता अपनी किताब से जवाब दूं या तेरी किताब से जवाब दूं। अगर जहमत ना हो हमारी किताब से जवाब दीजिए। फला चैप्टर फला आयत लिखा हजरत मूसा के पास, चार मलाइक आए, एक मशरिक से आया, एक मगरिब से आया, एक जुनूब से आया, एक शुमाल से आया। मशरिक से आए हुए से सवाल किया कहां से आ रहे हो, कहा मिन रब्बिक तेरे रब की तरफ। जो मगरिब से आया उससे पूछा कहां से आ रहे हो, कहा मिन रब्बिक तेरे रब की तरफ से। कहा जो जुनूब से आया पूछा कहां से आ रहे हो, कहा मिन रब्बिक तेरे रब की तरफ से। कहा जो शुमाल से आया कहां से, कहा मिन रब्बिक। कहा चारों तरफ से आए थे, चारों ने कहा खुदा की तरफ से आए हैं। इस बात से साबित होता है हर जगह खुदा है, जगह पे सादिक बात बताते थे कि बाज लोग, देखिए हकायक सबको पता है, खुदा की मसला नहीं कहते, मौला अली के वजूद के अंदर 88 ऐसी क्वालिटी हैं जो किसी सहाबी के अंदर नहीं थी, जो मुनफरद अली की थी, और कहा हर वो खूबी जो सहाबी के अंदर है वो अली के अंदर मौजूद है। तो हुए कह रहे हैं अफजल का कभी हजरत अली का सहाबा से तकाबुल ना किया करो, क्योंकि अली कहां और ये कहां, तकाबुल हम पल्ले के दरमियान किया जाता है, उनके दरमियान नहीं किया जाता जो अमीरुल मोमिनीन हो। अब सब सुनते हैं लेकिन बाज मानते हैं बाज नहीं मानते। एक लतीफा भी बताता हुआ चल आयतुल्लाह रुजर्दी के पास, जो तालिब इल्म आता था और कहता था किबला मुझे बेटा हुआ है, तो आगा साहब उन्हें उस जमाने में 50 तुमा खर्च दिया करते थे। तो ये तालिब इल्म महीने में दो बार आता था और कहता था मुझे बेटा हुआ है और खर्चे लेके थे, उनको आगा साहब को पता नहीं चल रहा, कभी दो महीने के बाद 50 तुमन बड़े होते थे उस जमाने में, जब भी आता जब भी आता। तो ये लोग समझते हमें, हम नहीं समझ रहे कि इनको पता है लेकिन हम बताना नहीं चाहते कि हकायक क्या। तो कहा एक मरतबा रश थी, उन्होंने कहा किबला साहब मुझे बेटा हुआ है। आगा साहब ने हाथ में 50 रुपये रखे और सर पर हाथ घुमाया, कहा बेटा अपनी बीवी को जाकर मुबारक, तो माशाल्लाह बड़ी अच्छी बीवी, इस साल में 4 बच्चे लाए थे। तो हमें भी इनकी हकीकत का पता है लेकिन कुछ कहना नहीं चाहते। सवाल पड़े मोहम्मद देखिए, ईमान के लिए उम्र की कैद नहीं होती, बार बार समझा चुके लेकिन बाज की समझ में आता है बाज की समझ में नहीं आता। इमाम रजा के बेटे इमाम जवाद अलैहिस्सलाम
मुख्तसर बताऊँ कि आज वक्त की लत, इंशाल्लाह कल टाइम पे आ जाइए कि हमारी कोशिश होती है कम से कम 1 घंटा 15 मिनट 20 मिनट आपकी खिदमत में रहें, लेकिन अजान का वक्त हो जाता है और मजलिस को ख़त्म करना पड़ता है। तो कल से कोशिश कीजिए टाइम पे आए, मौजू को मुसलसल लेते हुए चले। कहिए नबे इमाम इमाम जवाद अलैहिस्सलाम 7 साल बताते हैं इमाम की उम्र थी। तो शिया परेशान थे उस जमाने में कि इमाम की इमामत का ऐलान कैसे करें। एक फजाल जिसका नाम था बार बार कहता था कैसे ऐलान करें, इमाम तो छोटे हैं कोई नहीं मानेगा। तो एक दूसरे इमाम के सहाबी थे, उसने उसको गले से पकड़ा का इमाम इल्म की बुनियाद पे बनता है, उम्र की बुनियाद पे नहीं बनता। का ऐलान कर दो, ऐलान कर दिया। अब मुतवक्किल कितने जगह से गुजर रहा था, इमाम बच्चों के साथ से ऐलान हुआ कि भाई बादशाह आ रहा है। बच्चे कहीं दाएं चले गए कहीं बाएं चले गए, बच्चों का काम है डरना, बच्चे डर गए। लेकिन मेरे मौला मेरे आका एक ही जगह पे खड़े रहे, यानी अपने किरदार से बता रहे थे कि मैं गैर फरार का मानने वाला हूँ, किसी फरार के मानने वाला नहीं। बादशाह ने देखा कि ये बच्चा आम बच्चा नहीं है, रुका, कहा सारे बच्चे भाग गए तुम क्यों नहीं भागे। इमाम फरमाते हैं भागता वो है जो जुर्म करता है, मैंने कोई जुर्म नहीं किया तो क्यों भागूं। का जवाब बड़े अजीब देता है, का कौन हो किसके बेटे हो। इमाम ने कहा मैं अली इब्ने मूसा रज़ा का बेटा, 8वें इमाम का बेटा हूं। उसने कहा मुझे जानते हो, का तुझे भी जानता हूं तेरे बाप को भी जानता हूं, तेरी हर हकीकत से आगा हूं। का ये आगे चला गया, ये सोच रहा था इसके पास एक उकाब था, इसने अपने उकाब को उठाया और उकाब को शिकार के लिए भेजा। का बड़ी देर लगी इस उकाब को वापस आने में, जैसे ये उकाब वापस आया उसके मुंह में एक छोटी सी मछली थी। अब बादशाह ने जैसे मछली को देखा अब परेशान हो गया कि उकाब ने मछली को कैसे लाया, क्योंकि मछलियां तो पानी के अंदर होती है, मछली को इसने कैसे पकड़ा। पूरी रात सोच रहा था, इसने अपने गुलामों को कहा कि इस मछली को अजायब घर में रख दो और ऐलान कर दो कि बादशाह के उकाब ने एक ऐसी मछली लाई है जो पानी के अंदर रहती है, ये दुनिया का अजूबा है। अब ये जैसे वापस लौट रहा था इसने देखा सारे बच्चे खेल रहे हैं, दोबारा सारे बच्चे भाग गए लेकिन इमाम वहीं पर खड़े रहे। अब इसने इमाम का इम्तहान लेना चाहा, जैसे मौला का इम्तहान लेना चाहा, इसने कहा बताइए मेरे हाथ में क्या है। इमाम फरमाते हैं एक बादशाह का एक उकाब था, वो उड़कर चला गया, पानी के अंदर एक फिशार एक प्रेशर आता है, उस प्रेशर की वजह से, ये नेशनल ज्योग्राफी आप आपने देखा होगा, उस पानी के प्रेशर की वजह से मछलियां बाहर निकलती हैं और किनारों पे गिर जाती हैं। मौलाना का पानी के अंदर कुछ तलातुम हुआ, उस तलातुम की वजह से मछली बाहर निकली और तुम्हारे उकाब ने मछली उठाई। का इसके बजाय कि तुम ये सोचो कि उस उकाब ने मछली को कहां से लाया, तुम हुज्जते खुदा से इम्तहान ले रहे हो कि तुम्हारे हाथ में क्या है। उसने कहा ये आम बच्चा नहीं। घर गया, पूरी बनी उमैया में ऐलान कर दिया कि मैं अपनी बेटी की शादी इससे करवाना चाहता हूं। सबने कहा बच्चे से शादी, खानदान में इतने बड़े लोग हैं, कि तुम नहीं जानते ये आम बच्चा नहीं है, ये वारिसे मसलत रिसालत है। कब वो कैसे, इसने कहा जितने बड़े आलिम हैं सबको बुलाओ, एक तरफ 7 साल का बच्चा एक तरफ 70 साल के बूढ़े, का जो सवाल करना है इससे करें। इमाम आ गए मसनद पर बैठे, दरबार में बैठे, का बड़े बड़े आलिम आए, सबसे उनका बड़ा आलिम था जो सबसे बड़ा नासिबी था उस जमाने का, का आप सवाल कीजिए। अब उसने कहा बच्चे से क्या सवाल करूं, बच्चे से क्या पूछ रहा। उसने कहा ठीक है ऐसा सवाल करूंगा कि बच्चा भी उलझ जाए, मेरे पहले ही सवाल में चुप होकर रह जाए। फिकही मसाइल में सबसे मुश्किल मसाइल हज के हैं और हज के अंदर भी सबसे मुश्किल मसाइल कफारात के हैं। अब इसने इमाम से सवाल किया ये बताइए अगर एहराम की हालत में कोई शख्स शिकार कर दे उसका कफारा क्या है। इमाम जवाद ने कहा पहले अपना सवाल सुधारो, पहले सवाल को सही करो। का क्या है मेरा ऐसे सवाल में, का ये बताओ वो जो एहराम की हालत में था वो एहराम उमरे का था या हज का था, जो शिकार किया था वो सभी था या जवान था, जिसको शिकार किया था वो या जानवर था क्या परिंदा था, शिकार करने वाला शिकार करने के बाद पशेमान था या नहीं था, क्या शिकार करने के बाद मुसिर था यानी दोबारा शिकार करना चाहता था। जब इतने सवाल सुने तो क़िबला आप ही बताइए, मुझे नहीं आते जवाब।
کا بچہ ہوں. ایسے جوابات ہیں, یہ آپ ایسی شخصیات کے ماننے والے اور اس در پہ آئے لیکن ہمارے پاس کوئی علم نہ ہو, ہم علم سے بہرہ مند نہ ہوں. اب کیونکہ امام کی عمر بھی چھوٹی تھی, عمر کا تقاضا بھی تھا کہ یقیناً مولا نے سوچا ہوگا سوال بھی ایسا کروں جس میں بچپنا بھی ہو اور امامت کی بو بھی ہو. اب امام نے ایک سوال کیا, کہ میں آپ سے ایک سوال پوچھ سکتا؟ کہ جی قبلہ آپ پوچھئے. پہلے بڑے تیور دکھا رہے تھے, اب بڑے احترام سے امام سے برخورد کر رہے تھے. امام نے کہا یہ بتائیے وہ کون سی خاتون ہے جو صبح ایک مرد پہ حرام ہے, ظہر کی نماز پہ حلال ہے, عصر کی نماز پہ حرام ہے, مغرب کی نماز پہ حلال ہے, عشاء کی نماز پہ حلال ہے, رات کے بیچ میں حلال ہے, صبح ہوتا ہے پھر حرام ہو جاتی ہے. ایسی کوئی خاتون پیدا ہی نہیں ہوئی. اب سب کی زبانوں میں جیسے امام کا سوال سنا پورا دربار اٹھ کر اٹھا, سب کی زبان پہ بہ بہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ کے جواب ہو گئے. سب منتظر تھے کہ قبلہ آپ بتائیے. امام نے کہا صبح شخص نے کسی کی کنیز کو دیکھا, کنیز حرام تھی, اس کنیز کو خریدا ہو گئی حلال, اس کو آزاد کیا ہو گئی حرام, اس سے نکاح کیا ہو گئی حلال, اس کے ساتھ زہار کیا, یہ فقی مسائل ہیں, ہو گئی حرام, کفارہ دیا ہو گئی حلال, پھر اس سے ساتھ طلاق دی ہو گئی حرام, پھر طلاق رجعی میں واپس لایا پھر ہو گئی حلال. جتنے مسئلے سننے تھے سارے درباری پریشان ہو گئے اور امام کو کہنے لگے, آپ وہ شخص کہنے لگا جس نے امام کو اعتراض کیا تھا, کہ میں گواہی دیتا ہوں یہ بچہ کسی مدرسے میں نہیں پڑھا, یہ اللہ کی دربار سے پڑھ کے ہماری ہدایت کے لیے آیا. یہ علم علم لدنی ہوتا ہے, ہم ان کے ماننے والے ہیں جن کو خدا نے سکھا کر ہمارے پاس بھیجا ہے, ہم ان کے ماننے والے ہیں جن کو علم دیا تو رب العالمین نے دیا, اور قرآن کی حقیقی جو معنی پتا چلے گی وہ اہل بیت کے وسیلے سے پتا چلے گی. لیکن اگر خود قرآن کو پڑھنا شروع کریں گے تو روزانہ کفر کی فیکٹریاں کھل جائیں گی. جس کا جو من کرے گا وہ فتویٰ دے گا, جس کا جو من کرے گا کبھی حلال کرے گا کبھی حرام کرے گا کبھی کفر کا فتویٰ دے گا. آج یہ سعودی ملعون خود پریشان ہے کہ کیا کریں, قطر کی حکومت سعودی کی حکومت نے اتنا پیسہ چلایا, آج وہ خود پریشان ہے کہ ان کی حکومتوں پہ اٹیک ہونے والا ہے. جس طرح طالبان کو بنا کر ہم خود پھنس گئے, اسی طرح وہ داعش کو بنا کر خود پھنس گئے ہیں کہ ان کے گھروں میں نہ چلے جائیں, کہ جن لوگوں کو کسی کی عزت اور آبرو کا خیال نہ ہو آج وہ لا الہ الا اللہ کے کلمے کے علم بردار بن گئے ہیں. یہ بلائیں کب آتی ہیں؟ جب تم درے اہل و بیت سے دور ہوتے ہیں. اگر در اہل بیت کے ساتھ منسلک رہو تو کبھی بھی ایسی بلا نہیں آئے گی. تو آپ کو بھی یہی میں مشورہ دوں گا ایزان محترم, ہمیشہ در اہل بیت سے متصل رہیے, اہل بیت کی احادیث سے متصل رہیے, علم اہل بیت سے متصل رہیے, تو یقیناً ہمارے درمیان جو اختلافات ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے اور ہم اپنے کردار سے ایسے بن جائیں گے کہ مولا فرماتے کونوا لنا زینن ولا کونوا لنا شینا, ایشیو ہمارے لیے باعث زینت بننا کبھی باعث ذلت نہ بننا. تمہارا کردار ایسا ہو اگر کوئی غیر دیکھے تو یہ کہے جب علی والا ایسا ہے جس کا مولا علی کیسا. کربلا کے میدان میں اگر امام حسین جاتے ہیں تو کیوں جاتے ہیں؟ انشاءاللہ کل کی مجلسوں میں امام کا خطبہ آپ کو سناؤں گا کہ جب مدینے میں مولا کو بلایا گیا بیعت کے لیے کہ حسین ابن علی یزید کی بیعت کرو, امام فرماتے مثلی لا یبایع مثلہ, میں معدن رسالت کے گھرانے سے ہوں, میں محبت الوحی کے گھرانے سے ہوں, ہمارے گھرانے میں وحی نازل ہوتی ہے, مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. علماء فرماتے کبھی حسین نے یہ نہیں کہا کہ حسین یزید کی بیعت نہیں کرے گا, کہ مجھ جیسا تجھ جیسے کی, یعنی جس کا کردار حسین جیسا ہوگا کبھی بھی یزید جیسے کردار کی حمایت نہیں کرے گا. پھر مولا فرماتے ہیں یزید شراب پیتا ہے, حسین شرابی کی بیعت نہیں کرتا. مولا فرماتے یزید علنا گناہ کرتا ہے, بعض وہ ہیں جو چھپ کے گناہ کرتے ہیں, بعض وہ ہیں جو فخر کر کے گناہ کرتے ہیں, نماز نہیں پڑھتے تو بتاتے ہیں, روزہ نہیں رکھتے تو کہتے ہیں ہم نے روزہ نہیں رکھا, جھوٹ بولتے ہیں تو علنن کہتے ہیں ہم جھوٹ بولتے ہیں. کہ یہ جو فخر کر کے علنن گناہ کرتے ہیں یہ کردار یزیدی کردار
सबसे पूछ रहे हैं, खुदा रे ये जवानी की गर्दनें दाकर देखिए किस तरह ये मलून ज़बा करते हैं। मैंने लुबनानी खातून का वीडियो देखी कि इसका बच्चा जब शाम में शहीद होकर आया, ये खातून इसकी आंख में एक आंसू नहीं थी, कभी वसे के गालों को चूमती थी, कहती थी बेटा अब हजरत अब्बास के पास जाने, कभी बच्चे के बाजुओं को चूमती थी, कहती थी बेटा अब जाकर मौला अली से मिलो, जाकर मेरा सलाम जनाबे ज़ैनब को देना, जाकर मेरा सलाम हजरत अब्बास को देना, इस कदर कुर्बानियां दे रहे हैं। लेकिन हम छोटे छोटे गुनाहों से तो चला नहीं पाते, हम छोटी छोटी इबादतों को नहीं कर सकते, ये किरदार है हुसैनी किरदार। उलमा फरमाते हुसैन करबला में क्यों गए, यही बताने के लिए कि ऐ शियो मैंने अगर ज़ैनब की चादर को कुर्बान किया इस दीन की हिफाजत के लिए, तुम्हारे किरदार को पाक बनाने के लिए, अगर मैंने अली असगर को कुर्बान किया इसलिए कि तुम्हारे बच्चे मुस्तकबिल में दीन के हाफिज बने ना कि दीन के मुखालिफ बने। अगर मौला सज्जाद 40-40 साल तक रोते हैं, इस रोने की वजह क्या है? बाजार शाम में मेरे चौथे इमाम का एक जुमला है, बड़ा दर्द भरा जुमला है, कई मरता मौला आसमान की तरफ देख कर फरमाते हैं, जुमला मौला की दुआ में मौजूद है कि कद सकतत उम्मी, ऐ काश सज्जाद पैदा न होता और ज़ैनब के सर से चादर को उतरते हुए न देखता। उन बीवियों को याद करके रोइए जो करबला के बाद ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रह सकी। आप ठंडा पानी पीते हैं लेकिन उम्मे रुबाब ने कभी ठंडा पानी नहीं पिया। मौला सज्जाद कहते थे माँ ठंडा पानी पीजिए, कहती थी मैंने करबला में देखा मेरे नन्हे से बच्चे को करबला की गर्म रेती पे रखा गया, अरे जब मेरे असगर को पानी नहीं मिला तो मैं कैसे पानी पीऊँ। कहा मैंने हुसैन की लाश पे वादा किया था, हुसैन आज के बाद मुझे साया नसीब नहीं होगा। कहा मदीने में हुसैन नाना की ज़ियारत को गए, ज़ियारत के बाद हुक्म दिया सारे सामान को बांधा जाए, का सामान को बांधा गया। मौला ने हजरत अब्बास को कहा कि अब्बास एक लिस्ट बनाओ जो जो बीवियां जो जो बच्चे हमारे साथ चलेंगे, अब्बास उन सब के नाम लिखा। रिवायत के जुमले है जनाब अब्बास ने सब के नाम लिखे। एक मरतबा ये कागज उठाकर घर में आए जनाब, बीवी ज़ैनब बैठी थी, बीबी ज़ैनब ने कहा अब्बास बताओ क्या मेरा नाम भी लिखा है या नहीं लिखा। जनाब अब्बास फरमाते आका जादी आका ने आपका नाम नहीं लिखवाया। कहा क्यों? जब तक शोहर की इजाजत नहीं तब तक हम नहीं लिख सकते। का ये सुनना था जनाबे ज़ैनब घर चली गई, का जनाबे अब्दुल्ला तोड़ते हुए आए मौला हुसैन के कदमों में गिरे, कहने लगे मौला मैंने कभी ज़ैनब को आपसे जुदा होते हुए नहीं देखा, अगर आप करबला चले जाएंगे मौला मुझे इतना पता है कि ज़ैनब आपकी जुदाई में मर जाए। मौला ज़ैनब को ले जाए, कहते हैं महमिल तैयार हो गए, बड़े अदब से सब बीवियों को बिठाया गया। एक मरतबा जनाब ज़ैनब घर से बाहर आई, दाएं तरफ हुसैन हैं बाएं तरफ अब्बास हैं, जैसे बीवी पानी रखना चाहती हैं आगे अली अकबर बढ़ते हैं, जैसे बीवी सवार होना चाहती हैं अब बहमल का पर्दा उठाना ही चाहा था कि पीछे से अब्दुल्ला की आवाज आई का ज़ैनब रुक जा अकेले नहीं जाना, मेरे तो बच्चों को भी अपने साथ लेते हुए। बड़ी कुर्बानियां थी हिस्सा अजीजों रिवायत के जुमले, महमिल तैयार हो गया आया जनाबे ज़ैनब महमिल में बैठ गए, लेकिन एक रावी कहता रिवायत के जुमले एक बच्ची है जो बार बार रो के काफिले को देखती। जनाबे ज़ैनब ने इस बच्ची से पूछ क्या मसला है सुना क्यों? कपूकी ज़ैनब रात का वक्त है मैं बीमार हूँ, रात के वक्त में मैंने ख्वाब देखा। कसुबरा क्या ख्वाब देखा? कपूकी अम्मा ख्वाब देखती हूँ यूं आसमान से एक नूरी हमारी उतरी है, इस नूरी हमारी से के काले बुरके में बीबी बाहर आए।
तुझे कहा रोएगी कबूखी अम्मा में समझ गए अब मेरा बाबा वापस आने वाला नहीं है। अचानक बीबी जैनब बाहर आए, मौला हुसैन की खिदमत में गए, रो के अर्ज कर दिया का हुसैन अगर सुबरा के न चलने की वजह उसकी बीमारी है मैं जैनब वादा करती हूँ ख्याल रखूंगी। मौला हुसैन सर को झुकाते फरमाते बहन जैनब मेरा भी बड़ा दिल है लेकिन हुसैन की मजबूरी समझो। कजी भैया मुझे भी बताइए आपकी मजबूरी क्या है। सुनिए इमाम हुसैन क्या फरमाते हैं। मौला फरमाते हैं ज़ैनब बहन जितने भी बच्चे हमारे साथ चल रहे हैं उनमें से किसी की शक्ल भैया हसन से मिलती है और किसी की शक्ल नाना रसूल खुदा से मिलती है लेकिन बहन ज़ैनब मेरे सुगरा की शक्ल मेरी अम्मा जहरा मेरे जाने के बाद तुम्हारे सरों से चादरें छीनी जाएगी। हाय मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा मेरी अम्मा की शबी ओ बाजारों में फैलाई जाए। दो बात से दूंगा जनाब सुबरा की मजलूमियत, तुझे वास्ता जनाब ज़ैनब की लुटती हुई चादर, तुझे वास्ता जनाब सकीना के गिरिए का, हमारे जितने सगीरा कबीरा गुनाह हैं बख्श दे, हमारे वालिदैन के गुनाह बख्श दे। परवरदिगारा जब औलाद है उन्हें औलाद दनीना अता फरमा, जो बीमार है उन्हें शफाए कामिला और आजिला अता फरमा। आज हर मजलूम की सदा है, हर मुसीबत ज़दा की सदा है, यतीमों की सदा है, शहीदों के माओं की सदा है। खुदाया हमारे मौला और आका इमाम ज़माना का ज़हूर फरमा दे, हमें अपने मौला के अवाम और अंसार में से शरीक फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस्समीउल अलीम।